A very warm good evening to one and all present over here. I'm Samiksha Bedekar, Seminar Coordinator, BMHRD. Feels immense pleasure to stand before you and introduce you the guest speaker, Mr. Shaurya Bharadwaj, Shifuji, who is the founder of Mission Prahar. Shifuji is known by various names that goes as Chief Commando's Mentor, Commando Trainer, Founder, Brand Ambassador, Headmaster, Inventor, Revolutionary Orator, Kalari Guru, and Yogacharya. Sir is world's best commando trainer since 2008 till date as per the Google search results. Sir is the Brand Ambassador of Madhya Pradesh State. Sir is Special Commando Trainer of the Hawk Commandos, Special Armed Forces, Counter-Terrorist Groups, Special Task Forces, and Anti-Terrorist Squad. The inventor of Shatru Vinashak killing skills, extreme urban warfare and military martial arts, and special modified close quarter battle and special commandos, VIP protection skills of the elite special forces. Sir is the special anti-urban terrorist tactics instructor for Mumbai police after 26/11 terror attack. Sir is special mentor for the Mumbai QRT commandos. Sir is the Grandmaster, Headmaster, Successor and Founder of Indian Warrior Monk Tradition. Sir is Special Commando Trainer for Combats of the Army's Fighting Regiment. Sir, being the founder of Mission Prahar, his target is to train at least a crore women in self-defense, and he has already trained lakhs of women in rural India. Sir is Kalari Guru, Master of Kalari, the world's oldest and Indian martial arts, Kerala. Sir is Gurukul Hath Yogacharya and Guru of Mr. and Miss India. Sir is a mentor of few top action movies, celebrities, stars and top stuntmen. Sir, we all are eagerly waiting to hear your words of wisdom. The podium is all yours. Welcome, sir. सबसे पहले आपके मैनेजमेंट बाला सर द एंटायर मैनेजमेंट बेसिकली एंड एवरीवन मैं हाथ जोड़कर उनका सबसे पहले थैंक्स करता हूं एंड आप सभी का कि यू डिसाइडेड टू कम हियर दैट्स व्हाट इट वाज यू ऑडियंस के बगैर ना मूवी चलती है ना नेता ना देश तो
तो सबसे इम्पोर्टेंट होती है ऑडियंस जो आप हो, तो पहले अपने लिए ताली ठोको फिर बाद में। ओके थैंक यू। ना मैं कर नहीं सकता ना, अलग कुछ एक बाजा फर्स्ट अलग बंदिशों में रहने की आदत नहीं, एक जगह बात के खड़े होकर बात नहीं कर सकते, सॉरी बट दिस इज माय डिफिकल्ट ना, थोड़ा वार्म अप हमारा ही है ना। बिफोर आई स्टार्ट I'll remember my nation, my training, upbringing, which is before everyone. मैं अपने माँ पिता जी, मेरी माँ और मेरे बाबूजी, मेरे से डैड और पापा नहीं बोला जाता, पता नहीं क्या। मेरी माँ और बाबूजी, because of them I'm standing here and would be talking to you. And I'll do two things. Bismillah करते हैं पहले, and फिर शुरू करते हैं, है ना? So पैगाम मिले बस कहने से, सुनना है कुछ बिस्मिल्लाह लेक्चर तो पूरी दुनिया लेने आती है, दिल की बात बहुत कम लोग करते हैं। लेक्चर का बड़ा सिंपल उसूल बताता हूँ, कॉर्पोरेट लेक्चर का। चार यूट्यूब के वीडियो डाउनलोड करो, बाबा लोगों का ज्ञान सुनो और जाके ज्ञान देके आओ। दैट्स व्हाट अ कॉर्पोरेट लेक्चर मींस, क्योंकि लोगों ने खुद कुछ नहीं किया है, क्या बात करेंगे। लेक्चर देने के लिए पहले खुद को बहुत कुछ करना पड़ता है, और लेक्चर से दुनिया बदलती होती तो जितने बाबा के आश्रम में जाते हो तो दुनिया ही छोड़ दी होती है। सबसे लेक्चर से कुछ नहीं होता है, होता है यहाँ की आवाज वहां तक पहुंचाने से, राइट? मेरे तरफ से मेरे गुरु जी कहने में, सॉरी आई विल गो इनटू माय ओन रैप। सो मैं बहुत कंफ्यूज होता हूं, यहां कितने हैं जो कॉर्पोरेट लेक्चर सुनने आ रहे हैं? इज देयर एनीवन लाइक दिस? वेरी सिंपल आर मी आई एम प्लेइंग अ पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन एंड आई विल बी शोइंग इट बाय लेजर लाइट एंड आई विल टेलिंग यू इफ यू डू दिस दिस विल हैपन, इफ यू डू दिस विल हैपन। लोग बने अगर डोले शोले बना के आप तक नहीं समझ में आ रहा
वाला रिलेशन था, बट बाद में समझ में आया कि दुआएं काम आती है दोस्त, ना डोले शोले काम आते हैं ना हथियार काम आते हैं। इसलिए दुआओं के लिए प्लीज अपने माँ बाप से बहुत कनेक्ट रहना, क्योंकि दुनिया में शादी के पहले माँ, शादी के बाद बीवी, शादी के पहले माँ बाप लड़कियों के लिए और शादी के बाद पति। याद रखना इनको आपसे कोई स्वार्थ नहीं होता है, वो बगैर स्वार्थ के आपकी इज्जत करते हैं और बगैर स्वार्थ के आपके साथ हमेशा रहेंगे। सो प्लीज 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 रिस्पेक्ट योर पेरेंट्स, रिस्पेक्ट योर टीचर्स, लव देम, बिकॉज यही वो लोग हैं जिनके कारण मेरे जैसा एक सामान्य सा आदमी आज यहाँ आपके सामने खड़ा हूं। याद रखना स्टेज पे जो भी खड़ा होता है उसमें कुछ तो क्वालिटी होती है, भले ही वो कुछ भी कर रहा हो। सो प्लीज रिमेंबर दैट। एक बार बिफोर वी बिगिन माय एक्चुअल टॉक, अपने माँ और पापा के लिए और अपने गुरुओं के लिए, क्योंकि बगैर उनके गुरु क्या होता है ना, जिनके भरोसे में माँ बाप, खुद सोचो सुबह उठ के आपको ट्रैवल करके जाते हैं और गुरुओं के भरोसे छोड़ के घर लौट जाते हैं, क्या भरोसा होता होगा गुरु पे यार उस माँ बाप को। वरना आज के माँ बाप, मेरे माँ बाप रिश्तेदारों के पास तो नहीं छोड़ते थे कभी, बट अगर वो रिश्तेदारों पर भरोसा नहीं करते और गुरुओं पर करते हैं तो गुरु में कुछ तो वो बात होगी। सो प्लीज क्लैप फॉर गुरुज मदर एंड फादर।
नशा वो नहीं है यारो जो उतर जाए। रही बात नशे की, मैं दुनिया के हर लेवल के बेवड़े के साथ बैठा हूं। बस वो एक मिनट, ये लेक्चर आपको कहीं नहीं मिलेगा, बिकॉज बड़ा प्रोफेशनल होता लेक्चर। सो माय डियर स्टूडेंट्स, आई एम द मैनेजमेंट डायलॉग स्पीक अबाउट पर्सनालिटी डेवलपमेंट। बाबा खुद का पेट निकला हुआ फिटनेस में लेक्चर दे रहे हो। ताई जो है ताई ऐसी सूर बनी हुई है, उसके बाद यू नीड टू बी फिट यू नो फॉर योर मेंटल फिटनेस। आप फिजिकल फिट हो जाओ फिर ज्ञान देना लेक्चर। ठीक है, इलाज करवा दे।
life. I'm not here to discuss your career. खुद की साइकिल का करियर समझता नहीं है लोगों से और लेक्चर देते हैं करियर बनाओ समझ नहीं आया मैं बोल रहा हूं I'm not a typical sir. I will be speaking of this topic. पर भाई सर भाई अच्छी है because it is uniform. ठीक है It's uniform. It's a part of your institution. जब मैं कहा और मैं जहां जाता हूं जहां पर ये यूनिफॉर्म का हिस्सा पहनता हूं बट यार मैं आपको एक ब्रांड बेचने नहीं आया दिस इज द डिफरेंस आई एम नॉट हियर टू शो यू अ ब्रांड ऐसा कितने के जूते हैं 12 ब्रांड के सूट बनवा लूंगा मैं लेकिन मैं सूट और जूते दिखाने नहीं आया हूं करके जनरली ये होता है मैंने ये लेक्चर किया मैंने ये किया लोगों की जिंदगी में इतना फर्क आया याद रखना जब तक आप नहीं चाहोगे भगवान भी आपको नहीं बदल सकते आप चाह लो तो ना कोई लेक्चर की जरूरत है ना किसी बाबा की जरूरत है ना किसी भी गूगल की जरूरत है दुनिया का सबसे बड़ा गूगल है मां जब बच्चे थे ना तो हर सवाल का जवाब वो दिया करती थी कमबख्त गूगल ने उस मां को दूर कर दिया गूगल ने उस बाप को दूर कर दिया धिक्कार है यार इस ज्ञान पे जो मां बाप से दूर कर दे मैं आज भी बच्चा हूं मुझे कुछ समझ में नहीं आता है मुझे आर्यभट्ट का पूरा पता मेरी मां दे पाती है मुझे चक्रव्यूह अभिमन्यु का चक्रव्यूह का भेद मेरी मां बता पाती है गूगल के बाप की औकात नहीं है कि वो अभिमन्यु और महाभारत के युद्ध का वर्णन कर सके याद रखना मां बाप कह रहे हैं गूगल का सो प्राउड टू बी एन इंडियन काहे का गूगल यार जिसका वर्ड एक मतलब क्या बोलूं आई कांट एक्सप्लेन बहुत सारी चीज कहां से शुरू होता क्या बोलूं यार अगर बाप गमछा डाल के फटी चप्पल में आएगा तो रामू काका निकलेगा बाप बाप
करना जिस कंडीशन में ये वर्ड लोगों को बुरा लगता है बाप आई वुड हैव सेड फादर आई वुड हैव सेड पापा बट भैया मेरे तो बाप ही है बाप मैं बोल रहा हूं मेरी भाषा पर मत जाना अंदर से दिल से समझना तो क्या अगर माता पिताजी के पास आप जज करते हो मैंने एक यूथ को देखा है जज करते हैं उसके पास ये है इसके पास ये है कई बार होता है नेवर बी जजमेंटल किसके पास क्या है सबसे पहले अपने पिताजी की बात देखना अपनी माँ के पास देखना कितने लोग हैं जिनके माता पिताजी दोनों आईफोन 6 प्लस चला रहे हैं हाँ बता दीजिए नहीं है ना कितने के मम्मी पापा जो मैकबुक प्रो चलाते हैं रेटिना 17 इंचेस नहीं है तो मैं जिंदगी में कभी किसी को डिवाइस के कारण जज मत करना अरे हमारे तो खुद के माँ बाप नहीं चलाते लेकिन फिर भी हमारे माँ बाप हैं याद रखना इस बात को सो लव योर पेरेंट्स फॉर व्हाट दे आर नॉट फॉर व्हाट दे हैव राइट और वही बात माँ की ऐसा है माँ पर मैं जिंदगी भर बात कर सकता हूं तो भी ऐसा एक छोटा सा इंसिडेंट बताता हूं मैंने दो चीजें जिंदगी से सीखी है मेरा गुरु मेरी खुद की जिंदगी है जिंदगी ठोकरें देती है और आप सीखते जाओगे एक बहुत अच्छी चीज सीखी है बताता हूं मेरी माँ ने सुनाई थी कहानी कुछ लोगों में अक्ल होती है राइट क्या आप में मुझे जिद हूं ढीठ हूं बातलो नहीं इतना समय आ गया जब मैं आया था मैंने हाथ जोड़ के कमर झुका के आपको नमस्कार किया फर्क है ना वो मेरी परवरिश है उखाड़ना जरूरा उखाड़ देंगे लेकिन पेड़ लगाने के लिए तो झुकना पड़ता है मैं आपसे जिंदगी शेयर करने आया हूं कुछ ऐसे लोगों की जो जिनको मैं अभाव मानता हूं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब सर सिलेस्टर स्टैलियन सर सचिन तेंदुलकर सर माय फादर सर लेजेंड्स टॉप बॉक्सर्स कभी की चैन नहीं पाया फर्क मालूम क्या है हम उन चीजों को पढ़ रहे जिनके जैसा बनना है राइट जनरली होता है जनरली यू वांट टू बी लाइक समवन मेरी जिंदगी का उसमें बड़ा सिंपल रहा मेरे पिताजी ने कहा था कि बेटा तुम अपने टाइप का बेस्ट बन जाना क्योंकि याद रखना तीन चीजें दुनिया में आपको बहुत अलग मिली है पहला आंखों का रेटिना राइट हो रेटिना होता सारा का भी होता है रेटिना होता है हाँ कई बार गलती हो जाती है हाँ दूसरा थम्मा गोरे बहुत आगे पहुंच गए राइट है ना गोरे बड़े आगे पहुंच गए आई एम नॉट अगेंस्ट गोरा मेरी पेमेंट सबसे ज्यादा वही देते हैं तो बड़ी बात है ना तुमने बहुत लूटा अपने पास 59 देशों में ऐसा जूता करवा के क्या होता वहां पर पार्लर्स होते हैं दे पर पार्लर शू पॉलिश पार्लर्स मतलब जो भी अपन जूते जरूर पॉलिश करवा तो मेरे से जान नहीं चल ना सब ये बताओ यो के बाबा अपना छो ना अपना दर दर डॉलर दे रहा अपना जूता पॉलिश करवाना नहीं करते तो मैंने नहीं साहब फर्क इतना है 59 देशों की बहुत फोटो है कि गोरा नीचे बैठ के जूता साफ कर रहा है हिंदुस्तानी बैठ के जूता साफ कर रहा है सिंपल है मैं अगेंस्ट नहीं हूं उनके बट उनने बेवकूफ बना दिया ना हमको हर चीज में नंबर रह के याद नहीं किसी को पापा मम्मी और दो गर्लफ्रेंड से ज्यादा तीसरी गर्लफ्रेंड का लड़कों को नंबर याद नहीं ये तो हालत है इस देश की लोग बोलते हैं आई टू टू गर्लफ्रेंड्स थ्री गर्लफ्रेंड्स फाइव गर्लफ्रेंड्स दोस्तों मैं कोई ज्ञान और कल्चर की बात नहीं कर रहा जिंदगी में एक बात याद रखना गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ये सब बड़ा जो चलता है एक मिनट आई नो वांट टू स्टॉप यू टू डू सो दैट इज योर पर्सनल चॉइस 15 अगस्त 1947 को देश आजाद हो गया उसके बाद कोई भी ज्ञान में उसका अधिकार नहीं है संविधान के हिसाब से It is a democratic country. It is in the dictatorship. The dictatorship is not going on in this country. आपको जो करना है अपनी मर्जी से करो आप आजाद हो बस फर्क एक बात का याद रखना
one thing, and which is love. प्यार करो उनसे, बहुत इज्जत करो, तो जब घर जाना या आज जब यहाँ से निकलोगे तो मेरे लिए एक काम करना, माँ को जरूर फोन करना और एक शब्द बोलना, जिंदगी में आज के बाद किसी की इतनी कुवत नहीं रह जाएगी कि आपसे कुछ बोल ले, क्योंकि अगर आपकी माँ, हर धर्म कहता है, मैंने कहीं पढ़ा था, एक जगह लिखा हुआ था कि एक फर्जंद की औकात अपने वालिदा के पैरों में होती है, घायल परिंदे के जैसे, मतलब जब आप अपने माँ से मिलने जाते हो पिताजी से, तो ऐसा मिलने जाना कि हमें कुछ नहीं आता, जो हो आप हो, I'm telling you, अगर उनके दिल से बुआ निकल गई, वो कहती है कि दुआ दूंगी तो नापाकियत को भी पाक कर दूंगी, और बेटे कभी दिल से बद्दुआ ना मत निकलने देना, वरना तेरी शख्सियत को जब चाहूंगी राख कर दूंगी, याद रखना मां बेटी, प्लीज प्लीज प्लीज, मैं आज आपकी मां की तरफ से घुटने पर, किसी की औकात नहीं मुझे बिठा ले, मैं उसकी तरफ से बैठ के बोल रहा हूं, प्लीज रिस्पेक्ट योर पेरेंट्स, क्योंकि मैं उसके लिए घुटने पर बैठा हूं, मैंने कुछ तो किया है जिंदगी में, किया है कौन बात किया है, मैं यहां बैठा हूं सिर्फ उसके लिए, इसलिए आप भी जाके एक बार जब भी मिलोगे ना अगली बार ऐसा बैठना और बोला मां सॉरी, बोलो मेरे लिए एक बार फोन लगाना और बोला मां प्लीज फॉरगिव मी, तेरे बच्चे में गलती हो जाती है, एंड उस दिन के बाद दूसरे दिन से देखना तुम्हारे साथ क्या होगा, द वर्ल्ड विल कम ऑन योर फीट, बिकॉज माँ से बड़ा कोई नहीं है बॉस, माँ और पापा को इज्जत दो, फिर देखो बीम फिर ना लेट, राइट, समझ तो गए हो, कुछ लोगों को बुरा
हम साथ समझ लेते हैं। Yeah.
इंस्टीट्यूशन में किसी व्यक्ति को रखा गया है मान लिया आपको रिस्पेक्ट का सिंपल ये उनका इंटरव्यू हुआ होगा उनका बैकग्राउंड चेक किया होगा है ना तो अगर वो कुछ बोल रहे हैं तो एक बात याद रखना कि आपसे बहुत ज्यादा दिमाग वालों ने उनको सिलेक्ट करके यहां रखा है राइट हो तो भैया अब आप क्यों बाबा बनते हो उनके सामने कम से कम इस दुनिया में मैं हजार लोगों को हंसा पाए मेरे लिए बात
करते हैं, सामने क्या बात और पीछे क्या बात, शब्द नहीं बदलते, एक्सप्रेशन बदलता है। सो यू हैव टू अंडरस्टैंड द पावर ऑफ एक्सप्रेशन। क्या बात, क्या बात है, पगला है इंसानी फितरत है ना। सचिन तेंदुलकर वो क्या शॉट भाई, अबे पागल है वो। इट्स वेरी इजी टू क्रिटिसाइज, माइक नहीं चल रहा तो कुछ लोग हंसने लगे, ठीक है भैया हम अलग थे, हमारा एक बार माइक नहीं चला, एक आदमी ऐसा हमने फेंक के खोपड़ी में मारा, माइक नहीं चल रही अपना नाम लिया, जो मेरे से नहीं होगा वो किसी से नहीं होगा, इतना मेरे को पता है, ठीक है। यस, सो यू हैव टू बी वेरी वेरी क्लियर दिस गर्ल। अभी अभी का भाव अपना लेक्चर है ना, हाँ ऐसी टेंशन ले रही बात से कुछ हो रही है, टेंशन है पागल, इट्स अ ट्रेड ऑफ लेक्चर। ओके यू You were there and it was so good. A banda kai tu mana karega, ha ha, I was very good. Lecture mein sab chalta hai, thodi thodi tactic hai. I'm telling you, ha bhaiya, that good. Yeah, you were listening, you were listening it properly, right? Usko ye laga, bau tu khatam kar di yaar. Aadmi bada khush, aadmi bada khush, jaise thank you speech hoti hai. Bau mein koi nahi pata, are maza, same book, same board, 8 घंटे, 10 घंटे,
अच्छा इसकी साइकिल का पैनल खराब हुआ है तो उसको टेंशन ऑफ की पैनल के बारे में बता रहे हैं, ये समझ नहीं आया। इंटेलिजेंट लोगों का प्रॉब्लम क्या है, दुनिया भर में सबको गधा समझते हैं, और गधे की प्रॉब्लम क्या है कि दुनिया में सबको इंटेलिजेंट समझते हैं। लेकिन एवरेज आदमी की बहुत बड़ी खासियत है, वो सबको समझता है तू भी मेरे जैसा। बॉम्बे से पूना की दूरी उतनी है जितनी पूना से मुंबई की, बड़ा सिंपल सा सिद्धांत है।
सक्सेस यही है भाई, बहुत सादा जीवन जियो, ज्यादा ब्रांडिंग में मत पड़ो, अम्मा और पापा के साथ मस्त जब मौका मिले गुजारो, दोस्तों के साथ मस्त रहो, स्टडी में एवरेज रहो, ठीक है? टॉप के जगह पे नफरा है भाई, फिर बहुत सक्सेस हो जाता है। सो रिमेंबर बी व्हाट यू आर। मैं अपने टाइप का इकलौता हूं भाई, क्योंकि मैं किसी टाइप का नहीं बन सकता, उसकी कॉपी बन जाता, राइट? मैं उस प्रजाति का जानवर हूं जिसे आजादी के पहले क्रांतिकारी कहा जाता था, अब इस देश में इकलौता बचा हूं, बहुत खुश हूं। याद रखना इस बात को, क्रांति क्रांति बहुत सिंपल शब्द है, लोग कहते हैं ना जज्बा, ये लिखवा लिया, अब बोलो इंकलाब जिंदाबाद। किसी बंदे ने कहा था कि सर ये टैटू है मेरे, मैंने विथ रेस्पेक्ट थप्पड़ मार दिया था उसको, मैं उनकी इज्जत करता हूं, मेरे बड़े भाई जैसा, मैंने थप्पड़ मार दिया था, मैंने आज उसे अपना रिश्ता खत्म, इसलिए खत्म क्योंकि अगर मुझे सच में समझता मेरे यार, तो टैटू और जज्बे के बीच में फर्क करता, अगर टैटू बनवाना होता तो चिड़िया की पूछ बनवाई होती, इंकलाब जिंदाबाद। तो हमने बात दिमाग होता तो डॉक्टर होते, इंजीनियर होते, भाई पागल कमांडो
कितने लोग हैं जिनके पेरेंट्स भी टीचर थे या किसी ऐसे इंस्टीट्यूट में पढ़ाते थे? एवरेज लोगों के नहीं टीचर्स या ऐसे इंस्टीट्यूट में पढ़ाते थे। आपने एक नई लाइन मतलब बनी बात है आपके लिए कुछ आपका नया कि आपकी फैमिली का लाइफ है यू हैव अ डिफरेंट पोजीशन। मेरे पिता ने अगर किसान था मैं किसान नहीं हूं इसका मतलब मैंने नया कुछ किया? सॉरी फिर तो सब बात हो गया। इनने भी वो नहीं किया जो इनके पेरेंट्स कर रहे थे, इनने कुछ नया किया। अगर नया करने को बगावत कहते हो तो गर्व से कह रहे हो कि हम बागी हैं क्योंकि हम कुछ नया करके दिखाएंगे। तुम मुड़ोगे कोई और बैठ चुका होगा।
बेईमान कोई चीज है तो वो आपकी पोजीशन होती है, परमानेंट पोजीशन के ऊपर वाली चीज होती है, जिसको हम विभिन्न विभिन्न भाषाओं से सम्मान से तशरीफ कहते हैं। ये होती है भैया, सिर्फ ट्रको बैठने और उठने के लायक रह जाओ, दस बाई से बी फिट, क्योंकि अगर यही नहीं रहेगी तो बैठोगी कैसे, मतलब अनफिट होगा। क्यों बोलता हूँ, लोगों को मैंने देखा कॉर्पोरेट में सबसे बड़ा इश्यू है ये जा चुका है ना, ऐसे हो चुके हैं, ये जा चुका है, कमर जा चुकी है, बिकॉज बैठ के इतना काम करते हैं। सर आधा घंटा निकालो, पसीना बहाने का कोई ऑप्शन नहीं है भाई, गोलियों से विटामिन डी अंदर जा रहा है, क्योंकि यूएलडी है, अर्बन लाइफस्टाइल डिसऑर्डर, भारत में 91% अर्बन सिटीज में रहने वाले लोगों को विटामिन डी की प्रॉब्लम है, गांव वाले को किसी को नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि भैया धूप में निकलते हैं, नंगे पैर घूमते हैं, है ना, जूते सुबह से पाली है, और जूते से इंपॉर्टेंट कुछ है ही नहीं भैया, जूते पहने हुए हैं। आई एम टेलिंग यू द बेसिक्स हाउ टू कीप योरसेल्फ फिट। पहला, मेरे पास लोग आते हैं बोले सर कुछ ऐसा डाइट प्लान बता दो, कुछ ऐसी एक्सरसाइज बता दो जिससे हमें बिल्कुल फिट रहे, क्योंकि हम लोग की डाइट से बड़ी खतरनाक हो चुकी है, तो बॉडी जस्ट फिट। मैं बोलता हूं बाबू एक बात बताओ, माओ पिताजी से बात होती है, बोले नहीं नहीं रोज नहीं कर पाते, लेकिन करते हो, मेरे मम्मी पापा की कितनी सुनते हो, अरे बोलना उन लोग बोल पुरानी पुरानी बातें बताते हैं, दे जस्ट टेल यू नो ऑल ओल्डीज थिंग्स व्हिच वी लाइक, वी डू नॉट लाइक दैट। अब अंग्रेजी बोलो हिंदी में बोलो मतलब ये ना, मां बाप की सुन रहे हो, मैं उठाता हूं सम्मान जितनी रिस्पेक्ट से गाली दे सकता हूं, क्योंकि भाई आप आके मेहमान की लात नहीं मार सकते ना, इसलिए मात भैया देखो किसी ने मुझसे पूछा था सर आपकी सबसे तगड़ी खासियत जिस चीज के बेस पे आप ट्रेनिंग करवाते हो, मैंने गालियां कहा है, एक आदमी को तेज मतलब बहुत सारे कैलेंडर लाइन से उस आदमी को जब तक चिल्ला भी नहीं आप कैसे for example
पहुंचे। फिर एक बिल्कुल स्लाइड पे आया कि वी ओनली नीड गाइस दोस हु कैन चेंज द एंटायर प्रोसेस एवरीथिंग नीचे से मतलब कुछ कंपनी को बदल के रख दे, ऐसा दो लोग बचे। सामने वाली टेबल पे बात हो रही है, दोनों ने एक दूसरे की तरफ से देखा, बोले कहां के हो, बोले इंडिया के। समझ में आ गया, बोले तुम क्यों नहीं निकले, बोले हम तो यही सोच रहे थे तक जहां तक चलते अपने बाप का क्या। जो भी करेगा बीसीए क्या एमसीए क्या फिर बीबीए क्या एमबीए क्या
आप तक खुल रखना है। लड़कों लड़कियों पे बड़ी सिंपल जी हिंदुस्तान के बराबर आपको कॉन्फिडेंस कहीं नहीं मिलेगा। एक लड़की आपको सच बता रहा हूं 2 बजे एक शर्ट पे घूमने जा सकती है क्योंकि उसको पता है कि भैया अगर मुझे कोई छेड़ेगा तो बचाने वाले भी इस देश में लोग हैं दोस्त। विदेश में अगर कुछ गलत हो रहा है कोई रुकता भी नहीं है। मैं इस देश से इस बात का सम्मान करता हूं कि आप भी लड़कों में वो बात है कि अगर कोई कांड होता है तो ऐसा बेरोजगार ही सही लेकिन 5 मिनट के लिए ही सही उस लड़की को बहन जरूर बना के उसकी मदद करते हैं। इस बात का खड़ा होता है अगली बॉल पे
सिद्धू पानी ते धपा धप कैसे भी करके निकल गए सिद्धू पानी निकाल गए आके बोलते हैं बोले ओए ओ टेंडिया बोले यार बॉल नहीं गिरती बोले पता नहीं किड़ी होंगी यार Yeah.
मैं आगे बढ़ के मारूंगा या यही खड़ा रह के डरता रहूंगा, ये रिस्क है, रिस्क हर चीज में है मेरे यार। माँ बाप के दिल से पूछो, 9 महीने रिस्क में रखा था तुम्हें, कंफर्म नहीं था कि क्या होगा, जैसी तुम्हारी हरकत है आप ज्यादा टेंशन में कि क्या होगा। जवानी जो है ना,
उसमें बहुत बड़ी ताकत है। उसमें क्या ताकत, मैं बताता हूं। उसमें यह ताकत है कि उसने आपको ऐसे घर में जन्म दिया जिन माँ बाप ने आपको बहुत अच्छे संस्कार दिए। मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पर कोई ऐसा बच्चा होगा जिसको ये कहा गया होगा कि रात को लड़की को छेड़ो या उसके साथ गलत करो, या कोई भी ऐसी लड़की नहीं होगी जिसको ये कहा हो गया कि ये अमीर लड़का देख के फंसाओ। ये दुनिया है मेरे यारो दिल मिलेगा मेला, ये दुनिया है मेरे यारो दिल मिलेगा मेला, वरना कमबख्तो कौन गुरु और कौन चेला। यहां से मिलना, जिससे भी मिलना ना, कभी भी किसी से मिले तो ऐसा कि यार मैं तुझे बहुत पहले से जानता हूं, उसको सम्मान देना। मैंने एक बार अपने दुश्मन से एक बात कही थी, मैंने दोस्त मैं तेरी बुराई नहीं करूंगा, क्यों? क्योंकि मैंने पूरी जिंदगी तेरे लिए, क्यों? हम कभी दोस्तों के लिए तैयारी नहीं करते, कंबा हम दुश्मनों के लिए तैयारी करते हैं उनसे बेहतर होने के लिए। तो अगर दुश्मन नहीं रहेंगे तो मुझे बेहतर कौन करेगा? इसलिए मैं तेरी इज्जत करता हूं। वो बहुत बड़ा गुंडा हुआ करता था। मैंने यार बात बड़ी है, तू बहुत बड़ा बदमाश है। तो बोले तेरे को उससे क्या करना, मैं तो तेरे को जब चाहूं तब पसंद दूंगा। मैंने बात ये बड़ी आई, वो तो आप कभी भी कर सकते हो। बात बड़ी है पब्लिक में मैंने थप्पड़ मार दिया तो आप भी कह सकते हैं तो मेरे को तुम मारो तो कंफर्म। तुम वो 35 साल के, हमें 15 साल के, भाई साहब खबर भेज जाएगी दोनों थप्पड़ मार के चला गया। आप मारो तो हमको क्या, हमको तो घर जाके वैसे ही पिट रहे हैं। अपना रूटीन था, हमको हर तीसरे दिन बुखार आ जाता था, एक प्रॉब्लम था। अगर दो दिन पिटाई नहीं हो तो तीसरे दिन बुखार आ जाता, इसलिए वो मेंटेन करने के लिए टेम्परेचर हमारे पिताजी खूब सूखते थे। तो हम जो भी मरे उनकी लातों के कारण मरे, और कभी कभी बेल्ट रॉड स्टिक सब बा ससम्मान हमने लिया है, क्योंकि उसके दो कारण थे। एक तो हम जब मना करते थे तो ज्यादा पिटते थे, इसलिए मना नहीं किया। दूसरा भैया हम क्या कर लेते, बाप बहना हमें बहुत गंदा मारते थे, हमसे आदमी ताकत में बहुत। सो माई फादर स्टॉप यू वॉन्टिंग, नेवर टीच योर फादर। फिलिंदर ब्लेम से my account has
छोड़ना मत, याद रखना अगर कर दे तो उस बंदे को जिंदगी में छोड़ना मत, इसलिए क्योंकि वो भी उसी बैकग्राउंड से आता है जहां से आप आते हो। अगर उसने पैसा मैनेज करके आपके अकाउंट में डाल दिया तो फिर ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप उसके साथ जिंदगी भर रहो, क्योंकि उसने वफा दिखा दी है, अब आपकी बारी है। सो धन्यवाद। Thank you.
आपको फर्क होगा, आप भी आए ये वो इमली, अब सिर्फ अंगूठे की बस फ्रंट टॉप कोई ताकत ये सिर्फ हमने यहां रख दिया, अब आपको आगे जगह राइट लड़कियों को क्या सिखाया जा रहा है कराटे जू
आप ह्यूमिलिटी भूल जाते हो, अब हमको कराटे आता है भैया, उस तरह पड़ता है ना जब पैर में सब कराटे वाले ऐसे ऐसे चले जाते हैं। तो अलग है गली की लड़ाई, विच इज कॉल्ड स्ट्रीट सर्वाइवल टैक्टिक्स, राइट। अब बहुत सिंपल है, मैं आपको नमस्ते की ताकत दिखाता हूं। 100 किलो का आदमी भी अगर पकड़ेगा, तो अगर आपने नमस्ते में दम है, तो मैं हिंदुस्तानी हूं, मेरे नमस्ते की ताकत देखना। इनने हमारा दोनों हाथ से ये पकड़ लिया, अब लड़की साड़ी पहन रही है, शी कैन नॉट किक, घुटना भी ऊपर नहीं जा रही, और व्हाटएवर शी इज वेयरिंग हील्स और एवरीथिंग, शी वोंट बी एबल टू। आप अगर इतनी ताकत से पकड़ लेंगे, जाने मंदिर सावधान और विश्राम। तो भैया तुमने हमें सावधान में कर दिया, अब तुम
शेर का पंजा यहां से गए नोच दिया ठीक है